नहीं बेबी, मैं एम्स हॉस्पिटल आया हुआ हूँ। हाँ, डॉक्टर पप्पू ने बोला था ना मेरे दिल में छेद है। भाई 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 कैसे बात कर बोल रहा मैं डॉक्टर। Excuse me, is Dr. Papu here? चलो कर ली ना बात। हाँ, अरे नहीं डॉक्टर बहुत अच्छे हैं। अरे दिल में छेद है ना तो ऑपरेशन करा के ही आऊँगा मैं। मेरे दिल में तुम रहते हो ना, किसी और को उस छेद में से घुसने नहीं दूंगा मैं। हाँ, टेंशन मत लो, तुम्हारा बाबू एकदम ओके है। हेलो, हाँ बेबी। नहीं बेबी, मैं एम्स हॉस्पिटल आया हुआ हूँ। हाँ, डॉक्टर पप्पू ने बोला था ना मेरे दिल में छेद है, तो वही दिखाने आया हूँ। अरे नहीं, तुमसे किसने बोल दिया मैं मॉल हूँ? हाँ, नहीं बेबी, मैं लो डॉक्टर से बात कर लो। डॉक्टर से बात कराऊँ? डॉक्टर साहब, भाई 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 कैसे बात कर बोल रहा मैं डॉक्टर। Excuse me, is Dr. Papu here? चलो कर ली ना बात। हाँ, अरे नहीं डॉक्टर बहुत अच्छे हैं। अरे दिल में छेद है ना तो ऑपरेशन करा के ही आऊँगा मैं। मेरे दिल में तुम रहते हो ना, किसी और को उस छेद में से घुसने नहीं दूंगा मैं। हाँ, टेंशन मत लो, तुम्हारा बाबू एकदम ओके है। हाँ, अब मेरे को डॉक्टर से वो तो करा दो, इलाज तो करा दो कि तुमको चुम्मी दे दूँ पहले ही मैं। नहीं नहीं, ये सब गंदे काम तो डॉक्टर सामने नहीं करते। हाँ।